इस वीडियो में हम लोग इंस्टॉल करेंगे हमारी NVMe ड्राइव जो कि XPG की SX 6000 Pro है 1 TB की। सो क्विकली इसको अनबॉक्स करते हैं एंड देन वी आर गोइंग टू इंस्टॉल इट। ओके, सो ये हमारी NVMe ड्राइव है और साथ इसके जो है ये एक शील्ड जो है, इसकी हीट सिंक शील्ड जो है वो भी हमारे पास है, लेकिन वी विल नॉट बी यूजिंग दिस। और हमारे पास क्योंकि ऑलरेडी मदरबोर्ड पे ये M.2 शील्ड फ्रोजर ऑलरेडी गिवन है, हीट सिंक ऑलरेडी अवेलेबल है, तो वी विल बी यूजिंग दिस। तो अब क्विकली इसको इंस्टॉल करके देखते हैं। इसके लिए हमें ये 2 स्क्रूज जो हैं यहाँ पे ये खोलने पड़ेंगे। हीट सिंक का वेट बता रहा है कि ये किस कदर इसका वेट है। ये ड्राइव हम लोगों ने निकाल लिया और इसको आई गेस इस पर इंस्टॉल करने के लिए हमारे पास कुछ छोटे छोटे स्क्रूज निकले थे, वो आई गेस हमें यूज़ करना पड़ेगा, उनमें से कोई एक स्क्रू। तो उसके लिए क्विकली इसको अगर हमने इंस्टॉल करना है तो व्हाट डू वी हैव टू डू, नॉच है इस पर रखेंगे और यहाँ पे हमें एक स्क्रू जो है वो टाइट करना है। ये कुछ स्क्रूज हमें मदरबोर्ड की अनबॉक्सिंग के टाइम मिले थे, सो इनमें से एक स्क्रू हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये स्क्रू काफ़ी टाइनी सा स्क्रू है, आप देख सकते हैं। इसको बहुत केयरफुली लगाना पड़ेगा हमें यहाँ पे। बड़ी मुश्किल से ये वाला स्क्रू लगा। अगर मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर हो तो हम बड़ी आसानी से इसको लगा सकते हैं। उसके बाद जो इसकी ये शील्ड है, डोंट फॉरगेट टू रिमूव दिस। इसके साथ जो एडहेसिव है वो ऑटोमेटिकली इसके साथ लग जाएगा। Okay जी, now we have successfully installed our NVMe drive। तीनों चीज़ें हमारी बोर्ड पे लग चुकी हैं इस वक्त। प्रोसेसर भी लग गया है, रैम भी लग गई है और हमारी NVMe ड्राइव भी लग गई है। अब हमारा सिस्टम जो है हम इसको केसिंग के अंदर लगा सकते हैं।